भारतीय जवान ट्रेन में दादी से अमरूद लेती है और अमरूद खाकर रेगिस्तान में गिरा देती है। रात को बहुत तेज बारिश होती है और अमरूद को नमी मिल जाती है और उससे एक पौधा बाहर निकल आता है। पौधा बड़ा होता है लेकिन तेज धूप से पौधा सूख जाता है। तभी भारतीय जवान रास्ते से गुजरते हुए पौधे पर पानी डाल देती है। तभी कुछ महीने में पौधा धीरे धीरे सुंदर अमरूद का बड़ा पेड़ बन गया। फिर जब भारतीय जवान छुट्टी में घर वापस आती है तो पौधे को देखकर खुश होती है और अमरूद तोड़कर खाने लगते हैं। लेकिन फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।